PWMU इसका बीमारी ये है। P017100 फ्यूल ट्रिम बैक वन सिस्टम टू क्लीन। कस्टमर का कंप्लेन इसमें माइलेज वीक हो रहा। इसका बीमारी एयरलाइन का होगा। शायद O2 सेंसर, इनटेक मिनीफोल का ओरिंग लीकेज, PVC वाल्व, बहुत सारा सिस्टम। इनटेक मिनी का एयर लीकेज होने के लिए ये भी कोड भेजेगा। माइलेज बहुत कम हो जा रहा है। इनका बीमारी ये वाल्व में PVC वाल्व, ये डायफ्राम लीक हो गया। कैप्सूल नजर आ रहा है। ये वाल्व का वाल्व भी हो, इनटेक मिनीफोल का लीकेज, ओरिंग इंजेक्टर, प्लग, बहुत सारा है। इसका बीमारी यही वाल्व का 100%।